साहिल भाई, आपको हमारी शॉप के इस ये वॉच के ऑफर के बारे में कहाँ से पता चला आपको? और बताइए ये जनरेशन 10 आपको ये वॉच कैसी लग रही है आपको जनरेशन 10? और इसका अनबॉक्सिंग कीजिए आप। वॉच को हैंड में लगाई हैं, खोलिए करिए और आपको हमारी शॉप पे ये वॉच कैसी लगी? अच्छी लगी? और हमारे ऑडियंस आप क्या कहना चाहते हैं हमारी शॉप के बारे में? हमारा रिव्यू क्या है, रिव्यू दे दीजिए आप। अरे बोल दीजिए।